नेचर लवर्स, आज जिस पौधे के बारे में बता रहे हैं ये पौधा बहुत ही खतरनाक है और पॉइजनस है। इसका प्रयोग या तो डॉक्टर और हकीम से, वैद्य से पूछ करके करें, बहुत कम मात्रा में करें या करें ही ना। इसका हिंदी में नाम धतूरा है, इंग्लिश में इसको सैक्रेड डेटूरा, जिम्सन वीड, डेविल्स एप्पल, थॉर्न एप्पल, मैड एप्पल आदि नामों से बोला जाता है। इसका बॉटनिकल नाम डेटूरा इनोक्सिया है। ये सोलेनेसी फैमिली को बिलोंग करता है। इसके प्रयोग के बारे में हम आपको बता रहे हैं। लीफ जूस इन वार्म मिल्क एक्सपेल इंटेस्टिनल वॉर्म्स इंक्लूडिंग सेस्टोड। अगर इसकी पत्तियों का जूस गर्म दूध में मिला करके लिया जाए तो वो पेट के कीड़ों को, आंतड़ियों के कीड़ों को बाहर निकाल देता है। जूस ऑफ फ्लावर पेटल इज़ यूज्ड इन ईयर पेन। जो फूल है इनकी पंखुड़ियों का रस अगर कान में डाला जाए तो कान का दर्द दूर हो जाता है। सीड्स यूज्ड एज परगेटिव इन कफ, फीवर एंड अस्थमा। बीजों को बुखार में, अस्थमा में और खांसी में आदि में लिया जाता है। ड्राइड फ्लावर पाउडर, अगर इसके जो फूल हैं उसको सुखा करके 120 मिलीग्राम की मात्रा में शहद के साथ मेंस्ट्रुएशन के 10 दिन बाद से 5 से 7 दिन तक अगर लेते हैं तो महिलाओं की जो इनफर्टिलिटी होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसमें कई सारे खतरनाक केमिकल्स होते हैं, जैसे कि एपोएट्रोपिन, जिसके कारण अत्यधिक श्लेष्मा एवं लार का उत्पादन होता है मूत्राशय या आंतों में ऐंठन, पेप्टिक अल्सर, पार्किंसंस रोग, हृदय विकार आदि हो जाते हैं। हायोसाइमिन होता है, जिसके कारण सिर में चक्कर आता है, सिर दर्द होता है, दृष्टि धुंधली सी हो जाती है, मुंह सूख जाता है, कब्ज हो जाती है, पेशाब करने में परेशानी होती है, त्वचा पर चकत्ते से पड़ जाते हैं, आँखों में दर्द और दस्त आदि हो जाते हैं। एपोस्कोपोलेमाइन के कारण मुंह सूख जाता है, धुंधली दृष्टि हो जाती है, भ्रम जैसी स्थिति उत्पन्न होती है, शरीर पर दाने से हो जाते हैं, अत्यधिक पेशाब आता है। धतूरे के बीज खाने से या उसके पत्ते खाने से कोई भी फ़ायदा नहीं होता अगर देखा जाए तो, क्योंकि अगर आपको जानकारी नहीं है तो इन्हें नहीं खाना चाहिए। यदि आप ये गलती करते हैं तो आप अपनी जान जोखिम में डाल रहे हैं। तो इसलिए मैं तो यही सलाह दूंगा कि इसे ना खाया जाए, और खाया जाए तो किसी डॉक्टर और हकीम से पूछ कर के ही खाया जाए, वरना तो आप जोखिम में पड़ जाएंगे, मृत्यु तक पहुंच जाएंगे। ये पौधा जो आप देख रहे हैं ये देखने में बड़ा ही अच्छा लगता है, इसका फ्लावर बहुत ही बढ़िया होता है। ये आप देख रहे हैं हम बीज निकाल रहे हैं इसके, ये इसका फ्रूट है, ये इसका फ्रूट है। इस फ्रूट के दाने आप देख रहे हैं, जो बीज हम निकाल रहे हैं ये खाने में फीके लगते हैं, इसलिए आप इसका ध्यान रखें, क्योंकि अगर 4-5 दाने से ज़्यादा आपने खा लिए तो आपकी हालत बुरी हो सकती है। इसको खाने के बाद आदमी कई दिन तक जो है नशे में रहता है और उसे ऐसा लगता है जैसे वो हवा में उड़ रहा है। तो ये जानकारी हमने आपको दी है, इससे आदमी पागल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इसलिए आप ध्यान रखें। इसे या तो प्रयोग ना करें, प्रयोग करें तो किसी की सलाह से ही, जानकार व्यक्ति की सलाह से ही प्रयोग करें। प्रेग्नेंट औरत जिसे हार्ट डिसीज की बीमारी है या जो माताएं अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं वो इसका प्रयोग बिल्कुल ना करें। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।